ये स्पार्क प्लग है जुपिटर का। गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी तो गाड़ी के स्टार्ट होने में प्लग खोला है। और ये स्पार्क प्लग खोलने के बाद पता चला है कि इसके अंदर करंट ही नहीं आ रहा है स्पार्क प्लग में। ये एसी का ही स्पार्क प्लग है, इसके अंदर करंट नहीं आ रहा है। देखिए इसमें बिल्कुल भी करंट नहीं आ रहा है, तो इसका मतलब ये ख़राब है, डैमेज हो चुका है, बिल्कुल ही डैमेज है। गाड़ी इससे स्टार्ट नहीं हो रही है। अभी निकाल के ये दूसरा लगाना है नया प्लग। अभी इसमें देखिए करंट आएगा, इसके ऊपर की साइड देखना करंट आएगा, उसमें नहीं आ रहा था। तो ये प्लग ही ख़राब हो जाता है जब गाड़ी स्टार्ट ना हो। ज़्यादातर स्टार्टिंग की प्रॉब्लम जो होती है ये प्लग से ही होती है। चाहे कोई भी बाइक हो या स्कूटर हो, स्टार्ट नहीं हो रहा हो, प्लग शॉर्ट हो जाता है। देखिए इसमें आ रहा है करंट, तो पूरा आ रहा है करंट इसके अंदर से। तो ये प्लग ओके है, अब ये स्टार्ट हो जाए। धन्यवाद।